नसर, अब्दाली, शाहीन, गजनवी, गौरी और अबाबीर ये नाम नहीं भारत की तबाही का सामान है। तो हमारे पास क्या है भाई? ये दिवाली के लिए रखा है क्या? ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल है, उसने पाकिस्तान का बॉर्डर क्रॉस किया, पाकिस्तान की हदूद में दाखिल हुआ। और इसके साथ साथ मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि पाकिस्तानी हदूद में वो चीज़ 3 मिनट और चंद सेकंड तक रही और 260 किलोमीटर अंदर तक सफर किया। पाकिस्तान की हदूद में 260 किलोमीटर आई है। तो ये पाकिस्तान को बताना क्या मकसूद था? पाकिस्तान को बताना ये मकसूद था कि जनाब, आपका जो एयर डिफेंस सिस्टम है, आपका जो रडार सिस्टम है, वो हमारे ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल को डिटेक्ट नहीं कर सकता। पाकिस्तान को बताना यह मकसद था कि हम आपको बताए बगैर आपके ऊपर मिसाइल हमला कर सकते हैं और आप रोक नहीं सकते।